भैया जी, नए मॉडल वाली बुलेट काहे नहीं ले लेते? नए मॉडल वाली बुलेट में वो मर्दानगी नहीं रही। सबसे बड़ी गलती किक हटा दी है। अब किक ही तो ऐसी चीज है जो बाकी गाड़ियों से उसको भिन्न बनाती थी। ये नए उम्र के लौंडे मांगने से कतराते थे कि ऐसा ना हो कि क्या बैक मार जाओ हमारा गोड़वा टूट जाए। उसको थोड़ा स्पोर्टी लुक दे दिए हैं। अभी पुरानी क्लासिक अपराधी वाली बात नहीं रही। अब तो फ्यूल कांटा भी दे दिए हैं। यही सबसे बड़ी गलती है। बुलेट रखने वाले इंसान की टंकी हमेशा फुल रहती है, उसको फ्यूल काटे की क्या जरूरत। इससे बढ़िया किक दे देते।